जहरीले कफ सिरप से बच्चों की जिंदगी पर मौत की मोहर लगाने वाले शैतानों पर योगी का हंटर चलना शुरू हो गया है। मास्टरमाइंड भले ही पकड़ से दूर हों, लेकिन उसके एक एक सहयोगी को खोज खोज कर योगी फोर्स सलाखों के पीछे पहुंचा रही है। आज इस अपराध में शामिल एक बड़ा खिलाड़ी यूपी एसटीएफ के हत्थे चढ़ा है। अब माना जा रहा है कि इस मामले में योगी का बुलडोजर भी चलेगा और सीलिंग का डंडा भी। बच्चों की जान से खिलवाड़ योगी छोड़ेंगे नहीं। जी हां, जहरीले सिरप के कारोबारियों के खिलाफ योगी ने जंग छेड़ दी है। नतीजे भी सामने आने लगे हैं। इस कारोबार की एक और बड़ी मछली योगी फोर्स के शिकंजे में आ चुकी है। एसटीएफ का बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह गिरफ्तार। जहरीले कफ सिरप तस्करी सिंडिकेट मामले में एसटीएफ को बड़ी कामयाबी मिली है। यूपी एसटीएफ ने बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। वो लखनऊ कोर्ट में सरेंडर करने की फिराक में था, लेकिन उससे पहले ही एसटीएफ ने उसे धर दबोचा। इस मामले में हुई ये तीसरी बड़ी गिरफ्तारी है। यूपी एसटीएफ ने अमित सिंह टाटा को पहले ही गिरफ्तार कर लिया है। भोला जायसवाल नाम के शख्स को भी गिरफ्तार किया जा चुका है। अमित सिंह टाटा ने पूछताछ में ही आलोक सिंह का नाम लिया था। अब उसकी गिरफ्तारी को बड़ी कामयाबी के तौर पर देखा जा रहा है। जांच में सामने आया है कि इस कारोबार के मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल ने आलोक के लिए कई मेडिकल फर्म स्थापित की थी, जिनसे कोडीन आधारित कफ सिरप का अवैध कारोबार हो रहा था। रांची, झारखंड में भी एक मेडिकल एजेंसी मिली है जो इस कारोबार से जुड़ी पाई गई है। वाराणसी में 2 मेडिकल आउटलेट भी जहर के इस कारोबार का हिस्सा थे। माना जा रहा है कि आलोक की गिरफ्तारी के बाद अब जल्द ही शुभम जायसवाल पर भी शिकंजा कसा जा सकता है। इसमें जितने भी अभियुक्त हैं, चाहे वो देश के अंदर हो चाहे देश के बाहर हो, सबको जेल की सलाखों के पीछे भेजा जाएगा। कोडीन कफ सिरप घोटाला अलग अलग राज्यों में फैले मेडिकल फर्मों और सप्लाई चैनलों के एक बड़े गठजोड़ को उजागर कर रहा है। इस खेल के तार मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और यहाँ तक कि बांग्लादेश के साथ भी जुड़ते दिखाई दे रहे हैं। यानी लाखों बच्चों को दवा के नाम पर जहर की सप्लाई की जा रही थी। अब योगी फोर्स इस गिरोह से जुड़े लोगों पर शिकंजा कस रही है। इनके ठिकानों पर अब बुलडोजर भी चलेगा और इनकी संपत्तियां भी जब्त की जाएंगी। ब्यूरो रिपोर्ट, जी मीडिया।